ਖਬਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਦਿਨੇਸ਼ ਛੱਡਾ ਐਮ ਐਲ ਏ ਨੇ ਜੋ ਉਹ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦੇ ਹੋਏ ਭਾਜਪਾ ਨੂੰ ਪੰਡਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੋਂ 1 ਰੁਪਿਆ ਵੀ ਹਰੇਲ ਤੱਕ ਬਰਾਮਦ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਝੂਠੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦੰਨੇ ਆ ਜੋ ਕੇਂਦਰ ਕੀ ਭਾਜਪਾ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਮਾਨਯੋਗ ਸ਼੍ਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਕੋ बिना किसी एक पैसे की बरामदगी से बिना किसी एक पैसे की नामी बेनामी जायदाद से बिना किसी एक पैसे के रेवन्यू लॉस के सिर्फ इसलिए जेल में डाला गया है क्योंकि वो भाजपा के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं क्योंकि क्यों कि वो केंद्र की भाजपा सरकार के खिलाफ आवाज़ बुलंद करते हैं क्योंकि भाजपा को खतरा है इन चुनाव में सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल जी से सो उसके विरोध में और जैसे श्री मनीष सिसोदिया जी को सत्यन्द्र जैन जी को जेल में डाला गया है जैसे संजय सिंह जी को जेल में डाला गया था उनके हौसले तोड़ने के लिए सो इस नादरशाही के विरोध में कल को पंजाब में आम आदमी पार्टी के सारे विधायक और पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार भगवंत सिंह मान जी इनकलाब की धरती खटखट कला में एक दिन का उपवास एक दिन का अंत्याकल कल को सात अप्रैल को करने जा रही है इस लोकतंत्र को बचाने के लिए और इसी के साथ सभी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के ऊपर आम, भी आम आदमी पार्टी के वॉलंटियर एक दिन का उपवास करेंगे एक दिन का अंत्याग करेंगे और ये भाजपा को कल को ललकार देंगे कि हम इस भारतीय लोकतंत्र को खत्म नहीं होने देंगे शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी और अन्य क्रांतिकारियों द्वारा जो हमें लोकतंत्र दिया गया है आज़ादी दी गई है इसको हम खत्म नहीं होने देंगे ये जो नादरशाही है कि जो आवाज़ उठाता है जिससे जिस विरोधी से, से खतरा है उसको जेल में डाल दो तो ये नादरशाही को खत्म करने की ताकत आम आदमी पार्टी के वॉल्टियर्स सभी पंजाबी सभी भारतीय रखते हैं इसलिए कल को एक दिन का उपवास कर कर इसका ऐलान कर जो केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा मानयुग श्री अरविंद केजरीवाल जी को बिना किसी एक पैसे की बरामदगी से बिना किसी एक पैसे की नामी बेनामी जायदाद से बिना किसी एक पैसे के रेवन्यू लॉस के सिर्फ इसलिए जेल में डाला गया है क्योंकि वो भाजपा के खिलाफ आवाज़ बुलंद करते हैं क्योंकि कि वो केंद्र की भाजपा सरकार के खिलाफ आवाज़ बुलंद करते हैं क्योंकि भाजपा को खतरा है इन चुनाव में सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल जी से सो उसके विरोध में और जैसे श्री मनीष सिसोदिया जी को सत्येंद्र जैन जी को जेल में डाला गया है जैसे संजय सिंह जी को जेल में डाला गया था उनके हौसले तोड़ने के लिए सो इस नादरशाही के विरोध में कल को पंजाब में आम आदमी पार्टी के सारे विधायक और पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार भगवंत सिंह मान जी इनकलाब की धरती खटखट कला में एक दिन का उपवास एक दिन का अंत्याकल कल को सात अप्रैल को करने जा रही है इस लोकतंत्र को बचाने के लिए और इसी के साथ सभी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के ऊपर आमा, भी आम आदमी पार्टी के वॉलंटियर एक दिन का उपवास करेंगे एक दिन का अंत्याग करेंगे और ये भाजपा को कल को ललकार देंगे कि हम इस भारतीय लोकतंत्र को खत्म नहीं होने देंगे शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी और अन्य क्रांतिकारियों द्वारा जो हमें लोकतंत्र दिया गया है आजादी दी गई है इसको हम खत्म नहीं होने देंगे ये जो नादरशाही है कि जो आवाज उठाता है जिससे जिस विरोधी से, से खतरा है उसको जेल में डाल दो तो ये नादरशाही को खत्म करने की ताकत आम आदमी पार्टी के वॉल्टियर्स सभी पंजाबी सभी भारतीय रखते हैं इसलिए कल को एक दिन का उपवास इसका कर इसका ऐलान